होगी। ये कहाँ से लाई? ये बंद है। ये नाना बोल जाके नाना आज मैं हाँ मेरा ब्लॉक है। ये मैंने इसका थोड़ी मेरी निकली है नहीं तो खाई क्या है? रोज तो खाते थे। मेरे साथ नहीं आनी चाहिए।
चलिए जी करते हैं थोड़ी अपनी चारकोल ग्रेवी की एक्सेप्ट करता है थोड़ी सी अंदर मच्छी होगी। एक तो शेप जो है वो ओपन करते हैं। चलिए वाइट स्टोनी की क्रम्बलिंग करते हैं। ठीक है जी, हो गई। यहाँ पे ना बड़ा गंदा आ जाता है पत्तों का। चलिए जी स्ट्रक्चर की करते हैं क्रम्बलिंग।